भ्रमर गीत। ऊधो मोई ब्रज बिसरत नाही, हंस सुता की सुंदर कगरी, अरु कुंजन की छाएं। भगवान श्री कृष्ण ऊधो को ब्रज भेजते हैं वहाँ की खबर लेने। जब ऊधो वापस लौटते हैं, उनको खबर देते हैं, तो वो ऊधो से कहते हैं, हे मेरे परम मित्र ऊधो, मुझे ब्रज की याद भुलाए नहीं भूलती। यमुना जी का सुंदर किनारा और कुंजों की छाएं मुझे भुलाए नहीं भूलती। वह सुरभि वह बच्च दोइनी, खरिक दुहावन जाहीं। वो गौएं वो बछड़े वो दूध दोहने की मटकी और दूध दोहने के लिए गौशाला जाना। ग्वाल बाल मिली करत कुलाहल, नाचत गई गई बाहीं। ग्वाल बालों के साथ मिलकर कुलाहल करना और बाहों में बाहें डालकर नाचना मुझे सब याद आता है। यह मथुरा कंचन की नगरी, मणि मुक्ताहत जाएं। यह मथुरा तो सोने की नगरी है, यहाँ मणियों और मोतियों की कोई कमी नहीं है, परंतु जबई सुरति आवती वा सुख की, जिय उमगत तन नाही। लेकिन जब मुझे ब्रज के उस सुख की याद आ जाती है तो मेरा दिल उमड़ने लगता है और मेरा शरीर सुध बुध खो देता है। अनगन भांति करी बहुत लीला, जसुदा नंद निभाई। मैंने उस ब्रज में बहुत बाल लीलाएं की और माँ यशोदा और नंद बाबा ने उन सभी लीलाओं को हंसकर निभाया। सूरदास प्रभु रहे मौन, वह यह कई कई पछताई। सूरदास जी कहते हैं कि इतना कहकर प्रभु मौन हो गए और ब्रज को छोड़कर मथुरा आने पर पछताने लगे। काव्य सौंदर्य, भाषा ब्रज, अलंकार विरोधाभास अनुप्रास, रस वियोग श्रृंगार, गुण माधुर्य, छंद गेय पद, शब्द शक्ति अभिधा व्यंजना। शब्दार्थ विशरत विस्मृत, हंस सुता यमुना कगरी किनारा, सुरभि गाय दोहिनी दूध की मटकी, खरिक गाय दोहने का स्थान, सुरति स्मृति उमगत उमड़ता है, अनगन अनेक। सूरदास जी एक तारा बजाते थे, नित्य एक नया पद बनाते थे, 1.25 लाख पद उन्होंने रचे। भ्रमर गीत सूर सागर महाकाव्य का अंश है। यह कृष्ण भक्त सूरदास जी द्वारा रचित है। सूरदास काव्य जगत के सूर्य हैं। सूरदास जी जन्मांध थे।